आप लोग के बीच हम आए हैं सर्दी और खांसी के लिए कुछ दवाई लेकर। स्विस सीवी सिरप इसका उपयोग बच्चे को सर्दी और खांसी जैसी बीमारी में उपयोग किया जाता है। उसके साथ एलर्जिन एम सिरप उपयोग करने से बच्चा का एलर्जी जैसी समस्या को और खांसी एलर्जी से ज़्यादा होता है या दम फूलता है, उसमें उसका रोल बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है। इसके साथ मैकबेरी जूनियर सिरप है जो बच्चे को कफ को पतला करके बाहर निकाल देता है, इसीलिए मैकबेरी जूनियर सिरप का उपयोग किया जाता है। डोलो एमएफ सिरप जो बच्चों के बुखार रहता है उस बच्चों में इसका उपयोग करना चाहिए। इससे